अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप अपने सोल्डिंग आयरन को रिपेयर कर सकते हैं या उसका एलिमेंट चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले ये हमारे पास एक ख़राब सोल्डिंग आयरन पड़ा हुआ है जिसका कि एलिमेंट ख़राब हो चुका है, जल चुका है। तो ये इसका स्ट्रक्चर है। इसमें सिंपल वायरिंग होती है। तो ये हमारा ख़राब एलिमेंट है जो कि जल चुका है। तो ये तो मैंने एक नया एलिमेंट परचेज़ किया मार्केट से जो कि आपको गालबन 50 रुपये तक मिल जाता है, तो अच्छी क्वालिटी का। तो ये वो नया एलिमेंट है। तो अब हम सिंपल क्या करते हैं कि इसको चेंज करते हैं। तो चेंज करने से पहले अब मैं आपको ज़रा इसकी वायरिंग समझा देता हूँ किस तरह से इसकी वायरिंग जो है वो लगी होती है। तो ये जो ख़राब एलिमेंट था ये उसकी दोनों वायर्स हैं जो कि जलने की वजह से टूट गई थी। तो ये ये हमारी मेन से सप्लाई आ रही होती है, ये उसके साथ कनेक्टेड होती हैं, ये एलिमेंट की दोनों वायर्स। तो इसको डायरेक्ट मतलब करंट मिलता है। तो ये जो इसमें आपको ये किट नज़र आ रही है, ये इसमें इंडिकेटर लाइट को रोशन करने के लिए जो कि पावर सप्लाई की सिंबल देता है, पावर सप्लाई की निशानदी करता है कि सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही। तो सिंपल है। ये दोनों वायर्स हम जो इसमें इसके अंदर से गुजार के, तो ये जो वायर्स टूटी हुई हैं इनके साथ लगा देंगे। तो सिंपल अब हम इसकी फिटिंग करते हैं। ये सिंपल हमने अब इसकी फिटिंग कर ली है। तो अब ये दोनों जो एलिमेंट की वायर्स हैं उनको हम कनेक्ट कर देते हैं अपनी मेन वायर्स के साथ। तो सिंपल हम इन दोनों को, ये जो सुराख बने हुए इनके अंदर से गुजारेंगे और अपनी इस कावी को रिपेयर कर लेंगे।
सिंपली अब ये जो वायरिंग्स हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं। तो ये जो हमारी एक्स्ट्रा वायर्स कॉइल की बची हैं एलिमेंट की, तो इनको हम ज़ाहिर सी बात है काट देंगे। अब हम इसे वापस पैक करते हैं, मतलब इसकी सिंपली अब हम इसे पैक करते हैं। हमारा सोल्डरिंग आयरन जो है वो रिपेयर हो चुका है। ये जो इसकी बिट पड़ी हुई थी ना, इसको हम लगा देंगे। और अब हम इसे टेस्ट कर लेते हैं। ये हमारी इंडिकेटर लाइट तो है वो तो ऑन हो चुकी है, तो देखते हैं ये वर्क करता है या नहीं। अब हमें इंतज़ार करना पड़ेगा ताकि ये गर्म हो जाए। ये गर्म हो रहा है। ये थी हमारी आज की वीडियो। तो आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।